प्यारे भी उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जो हमारे दोस्त हैं, मैं मोहम्मद साबिर बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसको ज़रूर करें। इसमें हर वीडियो आपको मिलेगी रेट वाली। ये सैंपल के तौर पे आपको लगा रहे हैं, ये वीडियो दिखा रहे हैं और इंशाल्लाह बहुत ही ज़्यादा वीडियो बनाएंगे और रेट के साथ भी होंगे। इंशाल्लाह आपको बहुत ही जानवर दिखाएंगे, बहुत ही खूबसूरत वीडियो बना के देंगे। ये स्पेशल इसमें रेट वाली वीडियो आएंगी। बाकी जो दूसरा चैनल है उसमें मंडी की ते ऐसी दूसरी लगाएंगे। इसमें जो ख़ास दोस्त हैं स्पेशल उन्हीं के लिए जो जानवर ख़रीदना चाहते हैं, सिर्फ वही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत ही जानवर दिखाएंगे लेकिन बहुत ही खूबसूरत होंगे। जो पूरे पाकिस्तान में ये जानवर पाए जाते हैं, टेडी, राजनपुरी, बर्बरी, हर किस्म के जानवर होंगे इंशाल्लाह। हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करना है, इसलिए रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। ये जो दोस्त जानवर ख़रीदना चाहते हैं वो हमसे ख़रीद सकें तो इंशाल्लाह मुनासिब कीमत में देंगे और जायज़ रेट में और ख़ूबसूरत जानवर इंशाल्लाह दिखाएंगे आपको, बहुत ही प्यारे। और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों को भी साथ भी वीडियो को शेयर करें। जो जानवर ख़रीदना चाहते हैं दोस्तों को भी दिखाएँ यही चैनल। और जो दूसरा चैनल है उस पर खाली वीडियो डालेंगे, इसमें इंशाल्लाह रेट और हर चीज़ के मुतालिक आपको गोट फार्मिंग के बारे में भी हर चीज़ के मुतालिक बताएंगे। और ये स्पेशल जो मेरा अपना चैनल है नया, और इसको भी सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है। और दूसरे चैनल है उनको भी सब्सक्राइब और लाइक और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना है। मोहम्मद साबिर गोट फार्म डेरा गाजी खान। जो मेरे दोस्त हैं उनसे रिक्वेस्ट है, जिन्होंने नहीं किया हमारे चैनल को सब्सक्राइब वो कर लें।